इस वीडियो में मैं आपको स्टफकूल के 3 प्रोडक्ट्स के बारे में बताने वाला हूं। एक तो है ये 18 वॉट्स का फास्ट चार्जर, ये है लाइटनिंग केबल जिसे आप एप्पल डिवाइसेस के साथ में उपयोग कर सकते हैं, और ये है USB टाइप सी केबल। देखते रहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गोगी और ये है 3 डिवाइसेस स्टफकूल कंपनी की तरफ से। सबसे पहले ये जो 18 वॉट का चार्जर है, इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। आजकल बहुत सारे डिवाइसेस फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करते हैं और ये है स्टफकूल वॉल चार्जर सिलॉक्स और इसकी कीमत है तकरीबन 1270 रुपये के आसपास। तो इस बॉक्स को मैं खोल देता हूं और आपको बताता हूं कि बॉक्स में आपको क्या क्या मिलने वाला है। तो बॉक्स में सिर्फ ये 18 वॉट का चार्जर दिया हुआ है, इस प्रकार का दिखता है। ये देखिए, इंडियन प्लग के साथ में आता है और जो रेटिंग है यहाँ पर दिया हुआ है 9 वोल्ट्स 2 एम्पियर्स। और इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि यहाँ पर USB टाइप सी पोर्ट है। अब ये जो 18 वॉट्स का चार्जर है, अगर आप इसे 5 वॉट के चार्जर के साथ में कंपेयर करेंगे तो ये जो 18 वॉट का चार्जर है ये तकरीबन 70% फास्ट चार्ज कर सकता है। अब ये जो फास्ट चार्जर है कौन से डिवाइसेस को सपोर्ट कर सकता है उसके बारे में डिटेल्स में जानकारी यहाँ पर बॉक्स के ऊपर दिया हुआ है। चलिए अब दूसरा प्रोडक्ट चेक करते हैं। ये है स्टफकूल केबल्स और ये लाइटनिंग केबल है जिसे आप आईफोन, आईपैड्स और आईपॉड्स के साथ में उपयोग कर सकते हैं। इसे मैं खोल देता हूं और आपको बताता हूं कि बॉक्स में आपको क्या क्या मिलने वाला है। तो ये देखिए, बॉक्स में आपको ये सिर्फ केबल मिलता है। बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का केबल है, ये देखिए। और ये केबल भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है क्योंकि ये USB टाइप सी टू लाइटनिंग केबल है। ये देखिए, मतलब कि इस केबल को मैं इस फास्ट चार्जर के साथ में उपयोग कर सकता हूँ मेरे आईफोन को चार्ज करने के लिए। ये 50% फास्ट चार्जिंग करता है और अगर आप केबल पर ध्यान दें तो जो केबल की क्वालिटी है एकदम अलग किस्म की है। जैसे नॉर्मल केबल्स होते हैं वैसे नहीं है, एकदम टफ किस्म की केबल की क्वालिटी है। और यहाँ पर देखिए स्टफकूल का लोगो भी दिया हुआ है। इस केबल का लेंथ है 1.5 मीटर्स और ये एप्पल MFI सर्टिफाइड है। कीमत है 1699 रुपये। अब ये जो तीसरा प्रोडक्ट है इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। ये है USB टाइप सी टू USB टाइप सी केबल। अब ये जितने भी केबल्स मैं आपको बता रहा हूँ, ये देखिए एकदम यूनिक किस्म के केबल्स हैं। और ये देखिए, इसका जो केबल है ये देखते ही आप समझ गए होंगे कि दूसरे केबल्स के मुकाबले काफ़ी अलग है। इनफैक्ट बहुत ही रगड किस्म का केबल है। ये दोनों केबल्स बहुत ही रगड किस्म के हैं, मतलब कि इतनी आसानी से ये डैमेज होने वाले नहीं हैं। लॉन्ग लास्टिंग केबल्स लग रहे हैं। और ये देखिए, देख सकते हैं कि USB टाइप सी टू USB टाइप सी केबल है। मतलब कि अगर मेरे पास एक स्मार्टफोन है जिसमें USB टाइप सी पोर्ट है और अगर मुझे इस फास्ट चार्जर का उपयोग करना है जिसमें USB टाइप सी पोर्ट है तो मुझे इस प्रकार के केबल का उपयोग करना पड़ेगा। अब जो केबल है इसका लेंथ है 1 मीटर और ये एल्यूमिनियम हाउसिंग के साथ में आता है। मतलब कि बहुत ही टफ किस्म का बॉडी है इसका। इस केबल की कीमत है तकरीबन 840 रुपये के आसपास। तो दोस्तों, ये है 3 यूनिक प्रोडक्ट्स स्टफकूल कंपनी की तरफ से। ये है USB टाइप सी टू लाइटनिंग केबल, ये है 18 वॉट्स का फास्ट चार्जर जिसमें USB टाइप सी पोर्ट है, और ये है USB टाइप सी टू USB टाइप सी केबल। जहां से आप इसे खरीद सकते हैं उसका लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो ये प्रोडक्ट्स आपको कैसे लगा कमेंट्स के माध्यम से आप मुझे बता सकते हैं। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहिए।